का सन्नाटा था, चारों ओर सन्नाटा पसरा हुआ। लेकिन तभी टिक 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 कुछ आवाज आई। एक छोटी सी लोमड़ी फिजा ने कान खड़े किए। फिजा जिज्ञासु होकर कहा, ये कैसी आवाज है, ये कहाँ से आ रही है? वो पेड़ों के पीछे झांकते, जमीन सूंघती पर आवाज रुक नहीं रही थी। फिजा की जिज्ञासा बढ़ती गई। वो धीरे धीरे उस आवाज की दिशा में चल पड़ी। रास्ते में उसे एक बूढ़ा कछुआ मिला। कछुआ धीरे से बोला, फिजा, इतनी रात में कहाँ जा रही हो? फिजा ने कहा, कहीं से टिक टिक की आवाज आ रही है, मैं देखना चाहती हूँ कि ये क्या है। कछुआ मुस्कुराते हुए बोला, जिज्ञासा अच्छी बात है, पर सावधान रहना छोटी लोमड़ी। कहीं से हल्की चमक, पानी की धारा की आवाज उसे एक पुराने पेड़ के पास ले आई। वहां उसने देखा पेड़ की जड़ों के नीचे एक छोटी सी घड़ी फंसी हुई थी, जिसे इंसान भूलकर चले गए थे। फिजा आश्चर्य से बोली, ओह, तो ये थी वो रहस्यमयी टिक टिक। फिजा ने समझा कि हर आवाज में कोई कहानी छिपी होती है, बस उसे सुनने की जिज्ञासा चाहिए। मॉरल ऑफ द स्टोरी, जिज्ञासा हमें नई बातें सिखाती है।